ये है लीमर जो खाना खा रहा है। तो भाई ये देख लो, ये हैं बैट्स। भाई कितना बड़ा अंडा है, मतलब अगर हम इसका ऑमलेट बनाएं तो कितने सारे लोग खा सकते हैं। इतना रिस्क लेके मैं आपको इतना क्लोजअप दिखा रहा हूँ टॉर्टोइज का कि कैसा दिखता है। जी हमारे गाइड साहब आ चुके हैं जो कि मैं लेके चल रहे हैं टूवर्ड्स जाइंट टॉर्टोइज। तो अभी हम देखेंगे टॉर्टोइज को जो कि काफ़ी बड़ा होगा। एंड ये काफ़ी बड़े होते हैं, जो आप देखे होंगे ना पिक्चरों में या किसी जू के अंदर, वैसा नहीं है ये। दिस इज समथिंग विच इज़ क्वाइट बिग। 200 साल जी सकते हैं टॉर्टोइज का। ओके, तो 200 साल, 200 years they can live up to 200 years, and this is a tortoise, right? Yes, they come from Seychelles because the turtles of Mauritius, Rodrigues and Réunion Island have already disappeared 200 years ago. Okay. So we compare the male and the female by the shell here. The more flat is the female. So this is flatter, this is female. But for the male, we have bump on the shell. Bump like that. Exactly. Okay. The biggest one here, his name is Domino. He has more than 110 years and the weight of 275 kilos. 275 kilos. That is the biggest one, Domino. Domino. Okay. And He knows you. yes, everyone. When they leave the shell, that means they are happy. So right now he's happy. Because उसका सर बाहर है तो ये खुश है। जब सर अंदर चला जाएगा थोड़ा सा वो सैड है या उसको नींद आ रही है, ऐसा कुछ होएगा। Look the shell. इसके बीक से दांत नहीं है That नहीं है. तो काटेगा तो नहीं ना, मतलब नहीं. Can I touch his shell? नो। The head. Only head. Yes. The head I can touch. Touch. Touch the head on the neck. भाई दोस्त तो चाहिए मछली। भाई पूछो। भाई ये ना रन भी कर सकता भाई। डरना मत, कुछ नहीं करेगा। भाई कितना? डरना मत, कुछ नहीं करेगा। इतना रिस्क लेके मैं आपको इतना क्लोजअप दिखा रहा हूँ टॉर्टोइज का कि कैसा दिखता है। जिंदगी में आपने कभी इतने पास से देखा है? रास्ता टू एक्सप्लोर सब्सक्राइब कर लो, बहुत सारा सामान आपको ऐसे ही मिलेगा कि मुझे काट भी सकता है, लेकिन नहीं, मैं आपको दिखा रहा हूँ टॉर्टोइज जो कि है लाइव, और ये है 150 साल का। I'll show you later. But it's so cool यार। टॉर्टोइज ऐसे चलता है भाई। देखो। How old they are? It's difficult to say how many. More than 8. More than 8. More 80. छोटे टॉर्टोइज हैं ये भाई। 6 महीने का बेबी। 6 महीने का बेबी है। They come अच्छा। from Madagascar. फ्रॉम मेडागास्कर, ओके। Name is Radiata, also known as the star tortoises. You will see the stars more clearly on the baby, the nursery. ओके। 6 महीने। ये वाले। 6 महीने का बेबी। वेयर इज दैट? अच्छा वो है 6 महीने का, ये छोटा छोटा जो है ये 6 महीने के बेबीज हैं टॉर्टोइज के। Tortoise को बड़े tortoise को। अपने पापा tortoise को। या मम्मा tortoise को। पापा को कभी We have a yellow fruit inside. You can do salads. Okay, the name is the what? Vakwas. Wakwas. I think your brother will like this video. Domino here. ये है वर्ल्ड का सबसे बड़ा टॉर्टोइज जो कि है ये, आप देख सकते हो उसको। इसके बारे में लिखा हुआ है कि कब पैदा हुआ। ये ऑलमोस्ट बहुत ज़्यादा 200 साल के आसपास है, ये टॉर्टोइज की उम्र की बात कर रहा हूँ। एंड इसका नाम है डोमिनो। Number and electronic devices to know how they grows and how they produce. ये 2 साल का है। 2 साल का है। 2 years. Okay. But the baby grow by 15 centimeters per year. अच्छा। 2 years, 3 and 4 years. Okay. So it's like separation of all the years. Yes. How many total tortoise you have here? 100 of adults, 800 babies. We call it maki. मैकी। Maki. So we imported them from the Zoo of America because they are protected by the laws. We are not in Madagascar. We have a lot in the nature, but we are not allowed to make them like a domestic animal. So we got permission for the government of America. So that's why we brought them here.
This is the real size of the giant lemurs in the park. The real size. This is not ostrich. This is the giant elephant bird. And the egg of his bird. ओके सो ये बात हो रही है कि ये है ऑस्ट्रिच का एग, और ये जो अंडा है ये इसका है, ये ऑस्ट्रिच नहीं है. दिस इज अ जायंट बर्ड ऑफ जायंट एलिफेंट बर्ड. ओके भाई कितना बड़ा अंडा है, मतलब अगर हम इसका ऑमलेट बनाएं तो कितने सारे लोग खा सकते हैं. Who is the people who killed the cow? This is a reserve at Tortoise Island. ये है लीमर जो खाना खा रहा है. Sweet Wow. potatoes, apples. ये है चमगादड़, इसको बोलते हैं बैट. और जो आपने देखा है ना कि वो चिपक जाते हैं, उल्टा सोते हैं, ये उल्टा ही चलते हैं. तो भाई ये देख लो, ये हैं बैट्स. कितना ज़्यादा बढ़िया लग रहा है यार. और ये खाते हैं ये सारा, आई थिंक वाटरमेलन का, भाई तरबूज खरबूज. क्रोकोडाइल. मुझे अगर अगला जन्म तो क्रोकोडाइल का चाहिए. फिर से बोलो ये बात भाई, समझ नहीं आई. अगला जन्म अगर कोई दूसरा मिलता है इंसान छोड़कर, हाँ. तो क्रोकोडाइल बनना. क्यों? कि वो आराम से लेटा हुआ, जिंदगी कोई टेंशन नहीं, कोई टेंशन नहीं हो रहा है. ऐसी जिंदगी होनी चाहिए. हाँ. In 1985, we've nine crocodiles imported from a farm of Madagascar. ओके. We started with hundreds of crocodiles. Now we have 2,000 in this park. 2000 crocodiles in this park. 2,000 in this park. So we feed them 2 to 3 times per week, of 5 kilos of chicken per adult per week, because they're cold-blooded animals, and here they don't have any activity. They're really lazy here. So they can stay on land without moving for 18 hours. They can stay underwater for not breathing for 1 hour. The crocodile have 68 teeth. They can live till 60 years and lose their teeth 45 to 50 times in their life, and they grow again. ओके सो ये हैं अंडे क्रोकोडाइल के, ऑफ नाइल क्रोकोडाइल. When the baby will born, they will be 15 centimeters long, the weight of 80 grams. 80 grams. One egg 80 grams. Okay. This is the ancestors of piranha. We call it lulus. Comes from the river of Amazon. The little fish like this, we call it guppies. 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 Okay. तुमने क्या देखा? और टॉर्टोइस You देखा? can see the big fish here. The ancestors of piranha. ये सारी हैं बटरफ्लाइज एंड इंसेक्ट्स. सो आप देख सकते हो यहाँ पे क्या क्या है. यहाँ पे धीरे बोलना, नहीं तो ये ज़िंदा हो जाएंगी. ये ज़िंदा भी हो सकती हैं भाई. ऐसा उन्होंने बोला शांत रहना है. एंड ये सारे एक्चुअल बटरफ्लाइज हैं, और काफ़ी ठंडा रखा गया है यहाँ पे एरिया को. क्यों रखा है ये नहीं पता. ये देखो यहाँ पे ये सारे कीड़े हैं, ये सारे क्या है, ये सेंट मैलिसी लिखा हुआ है उन्होंने. तो ये सारे ज़िंदा थे एक ज़माने में, अब ऐसे हो गए बेचारे. इनको प्रिजर्व करके रखा हुआ है, और लोग यहाँ देखते हैं. दिस इज़ द मकड़ी. ओ भाई, ये है जायंट बटरफ्लाई है. इसका साइज़ देखो, मतलब कितना बड़ा है. कभी भी आपने नहीं देखी होगी, आप सिर्फ देख रहे हो ये रास्ता टू एक्सप्लोर के माध्यम से. तो बने रहना, आपको ये कीड़े दिखा रहा हूँ. किस यूट्यूबर ने आपको कीड़े दिखाए होंगे? नहीं दिखाए होंगे ना, मैं दिखा रहा हूँ, है ना. ये देखो, किसी का मुंह था, अब यहाँ चिपका दिया गया है. सो गुड. यहाँ से शुरू होती है आपकी जंगल ट्रेल. आप यहाँ पे जा सकते हो एंड पूरा राउंड मार के, विच इज़ ऑलमोस्ट 1 किलोमीटर जंगल के अंदर आप वॉक कर सकते हो, रन कर सकते हो. आप सिर्फ आपको मिल रहा है यहाँ पे जंगल, फॉरेस्ट एंड ग्रीनरी, जो कि आपको नहीं मिलती है इंडिया में. सो गाइस, ला वेनिल नेचर पार्क में आई होप आपको मज़ा आया होगा. बारिश पड़ी है बहुत ज़्यादा, लेकिन जितना हो सका हमने आपको दिखाया. और अगर आपको ये सारा टूर जो देखा आपने, क्रोकोडाइल्स, बटरफ्लाइज एंड टॉर्टोइज, जायंट टॉर्टोइज,
सबसे पुराना टॉर्टोइज। तो आपको पसंद अगर आया तो लाइक करना भाई लोग। चलते हैं और मिलते हैं आपसे नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय।